सुधीजनों, कविता सृष्टि का परम सुख है। कविता सृष्टि का सौंदर्य है और वस्तुतः कविता कवि की मनोरम वाणी में देवत्व की प्रतिष्ठा है। श्री मार्तंड एकादशी खंडकाव्य में मैंने भगवान सूर्य के वांग्मयी स्वरूप और साधना का चित्रण किया है। वस्तुतः भगवान सूर्य का विशद वर्णन पद्म पुराण, मत्स्य पुराण, बृहत संहिता और अन्यान्य वैदिक, औपनिषदिक एवं लौकिक साहित्य में प्राप्त होता है। ऋग्वेद में सूर्य को ही चराचर जगत की आत्मा कहा गया है। सूर्य आत्मा जगतस्तुषस्य। इसी प्रकार सूर्योपनिषद में सूर्य को ब्रह्मा, विष्णु और रुद्र के रूप में आख्यायित किया गया है। एष ब्रह्मा च विष्णुश्च रुद्रः एष ही भास्करः। शतपथ ब्राह्मण में द्वादशादित्य की गणना की गई है और इनके विविध नाम धात्री, मित्र, अर्यमन, रुद्र, वरुण, सूर्य, भग, विवस्वन, पूषण, सविता, त्वष्टा और विष्णु के रूप में आख्यायित किए गए हैं। मित्र और अर्यमन के नाम से सूर्य की पूजा ईरानियों में भी प्रचलित रही है। ऐसे जगत प्रकाशक भगवान सूर्य को विषय वस्तु बनाकर मैंने श्री मार्तंड एकादशी खंडकाव्य की रचना की थी। आज मैं उसी खंडकाव्य के चतुर्थ रश्मि का वाचन आपके समक्ष करने जा रहा हूं। निश्चित रूप से भगवान की असीम अलौकिक कृपा इन छंदों के माध्यम से आपको भी प्राप्त होगी। हंस उठा पूर्व प्रांतर में जिस दिन दिन मणि की लाली, तिनकों पर तुहिन कणों की बिखरी ज्यों रक्त गुलाली। अरुणाभी मुस्कानों में है सूर्योदय की रेखा, सुषमाओं के कण कण में क्या है जगजीवन लेखा। जननी है ज्यों माता से आंचल में दीप छिपाती, क्यों सुषमा घर आंगन में जीवन की ज्योति जगाती। नापते लोक को दिन कर छवि में आ जाती लाली, ज्यों दिव्य चेतना लगती कलियों से लदी ब्रुमाली। सहस नेत्र ये त्वष्टा जग की आँखों के पानी, लहराता इन किरणों में भक्तों की करुण कहानी। प्रभु मादक हंसी विभव की मणि बनता सागर जल में। सविता वरुणा नारायण हैं हर चंचल अंचल में। नख द्युति के चकाचौंध से
भरता प्रकाश है मन में, ज्योति ही स्वरूप बन जाते मेरे अभिनव जीवन में। पद्मों की दिव्य पखुरियाँ अलसित सुचक्षु मतवारे, कंपित शर्मीले चुंबन करते अभिनंदन प्यारे। सौंपते सदा उस सुख को प्रमुदित प्रभुवातायन से, फिर घन में छुप जाता ज्यों मादकता चुरायन से। सहस कंध हैं प्रभु के और सहस पाद भी धरते, बन सहस नेत्र नारायण अंबर अनुरंजित करते। जय दीप्ति मरीचि मालिनी का हूँ अनुभव करता मन में, जुड़ गई अचानक तन से ज्यों दिव्य गंध यौवन में।